जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम पेंट के हवाले से बताएंगे कि पेंट कैसे किया जाता है। सबसे पहले अपने दीवारों की कंडीशन चेक करनी है, कंडीशन क्या है दीवारों की। अगर दीवारों पे दाग दूग हैं, आप रेगमार लगा के दीवारों के दाग दूग ख़त्म करके उसके बाद एक पतला सा कोट लगाएं दीवारों को, कोट करके दीवारों को, और उसके बाद आप फिलिंग करें दीवारों की वाइट सीमेंट से केमिकल डालकर फिलिंग करके। तो जहां दीवारों पे ज़्यादा नमी सेम आती है वहां प्राइमर लगाएं।